हे गाइस, मैं दिव्या अरोड़ा आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ अपनी यूट्यूब चैनल एंटरटेनमेंट फन में। मौसम के बदलाव के साथ ही कई तरह की बीमारियां लोगों को होने लगती हैं। इसमें जुकाम और खांसी सबसे सामान्य है। साधारण सी बीमारी लगने वाली ये बीमारी आपको बहुत परेशान कर सकती है। इसके लिए मैं आज आपको कुछ घरेलू उपाय बताऊंगी, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। जुकाम के लिए 1 चम्मच सरसों के तेल, आधी चुटकी कपूर मिलाकर इसे हल्का गर्म कर ले। जब ये ठंडा हो जाए तो दिन में 2 से 3 बार इस तेल को कॉटन स्टिक से अपनी नाक के अंदर लगाएं। इससे आपको जुकाम में बहुत जल्दी आराम मिलेगा। अगर आपको खांसी आ रही हो तो आप 1 चम्मच अजवाइन को आधा गिलास पानी में थोड़ा सा नमक डालकर उबालें। जब ये पानी हल्का गर्म रह जाए तब इसे पिए। इससे आपको खांसी में तुरंत आराम मिल जाएगा। सर्दी से बचाव के लिए कपूर का यूज बहुत फायदेमंद होता है। कपूर की एक टिकिया को रुमाल में लपेटकर इसे बार बार सूंघने से आराम मिलता है और बंद नाक भी खुल जाती है। साथ ही कपूर सूंघने से ठंडक भी दूर होती है। सर्दी और जुकाम में अदरक बहुत फायदेमंद होता है। अदरक की चाय पीने से जुकाम में फायदा होता है। इसके अलावा आप अदरक के रस को शहद के साथ मिलाकर लें, इससे भी आराम मिलता है। सर्दी और खांसी में बचाव के लिए हल्दी बहुत ही अच्छा उपाय है। बंद नाक और गले की खराश को दूर करती है। जुकाम और खांसी होने पर आधा चम्मच हल्दी पाउडर को 1 गिलास दूध में डालकर इसका सेवन करने से फायदा होता है। दूध में हल्दी को मिलाने से पहले दूध को गर्म कर ले। इससे बंद नाक और गले की खराश दूर होगी। साथ ही ये सीने में होने वाली जलन से भी बचाता है। तुलसी ठंडक के मौसम में बहुत फायदेमंद है। तुलसी में कई ऐसे गुण पाए जाते हैं जो जुकाम और फ्लू से बचाव में कारगर है। इसकी पत्ती चबाने से कोल्ड और फ्लू दूर रहता है। खांसी और जुकाम होने पर इसकी कुछ पत्तियां पीसकर पानी में मिलाएं और इसका काढ़ा बना लें। इसे पीने से आराम मिलता है। जुकाम होने पर इलायची को पीसकर रुमाल में लगाकर इसे सूंघने से सर्दी, जुकाम और खांसी ठीक हो जाती है। इसके अलावा चाय में इलायची डालकर पीने से भी आराम मिलता है। अगर आपको बहुत ज्यादा छींकें आ रही हैं, तो अजवाइन को थोड़ा सा भूनकर इसे किसी कपड़े में बांधकर इसकी पोटली बना ले। इस पोटली को सूंघने से छींकें आना बंद हो जाती है। अमृत धारा की 4 से 5 बूंदों को रुमाल पर डालकर इसे सूंघने से जुकाम में आराम मिलता है। सर्दी और जुकाम में औषधीय चाय पीना बहुत फायदेमंद होता है। सर्दी के कारण जुकाम, सर दर्द, बुखार और खांसी होना सामान्य है। ऐसे में हर्बल टी पीना आपके लिए बहुत फायदेमंद है। इससे ठंडक दूर होती है और आराम मिलता है। अगर आपको जुकाम, सर में दर्द हो तो इसे दूर करने के लिए हर्बल टी का सेवन कीजिए। फ्रेंड्स, ये कुछ आसान से उपाय करके आप अपनी सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आप मुझे कमेंट करके ये भी बताएं कि मेरी अगली वीडियो का टॉपिक क्या हो, ताकि मैं आपकी हेल्थ से रिलेटेड हेल्प कर सकूं अपनी अगली वीडियो के द्वारा। अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ ही लाइक, शेयर और कमेंट भी जरूर कीजिएगा।